Today, I am going to discuss about the first biology chapter of class 10th, and the chapter is life process. Okay, let us start to know about the life process. At first, we discuss what are the life process. Okay, all the process that occur in a living body to keep alive. It means all the process that is essential for the maintenance of life is known as life process. What are the major life process? The major life process are nutrition, respiration, transportation and excretion. These are the four major life process that need to be performed by a living body to keep alive on the earth. Okay, now proceed. Are you ready, everyone? Okay, let us proceed. The first topic is nutrition. At first, we discuss about the nutrition, then we discuss about the respiration, then we discuss about the transportation, and last, when you discuss about the excretion, the chapter will be finished. Okay, are you ready? Okay, now we are studying what the nutrition is. You have already learned something about the nutrition in class 7th. Nutrition in plant and animal. Okay, you were aware what the nutrition is. Let us think about that. A nutrition is sum of all the process starting from taking in of the food and utilization by the body. It means what the nutrition is? Nutrition is the process of taking in of the food and its utilization. Write it down in your copy. Fatafat apne copy mein likh dena. Nutrition is the process of taking in of the food and its utilization. Nutrition is the process of taking in of the food and its utilization by the body for the various functions is called nutrition. And there are two types of nutrition. Either autotrophic nutrition or heterotrophic nutrition. The autotrophic nutrition are the mode of nutrition in which organisms take in self-prepared food and utilize them to obtain the various products essential for the survival. Okay, and what the heterotrophic nutrition is? Heterotrophic nutrition is the mode of nutrition in which plant derive the nutrients from the food prepared by autotrophs or other organism. Food prepared by autotrophs or other organism is called heterotrophic nutrition. Confirm ho gaya? Autotrophic kya hai? Mode of nutrition in which organism depend upon the self prepared food, but heterotrophic nutrition, the mode of nutrition in which organism depend upon the other organisms for the food. Clear? Let us move. Autotrophic nutrition mostly occur in the green plant and some bacteria like blue-green algae that possess the chlorophyll. Okay, we will discuss how plant synthesize the food by the process of photosynthesis. We will discuss just after some time. At first, we discuss about what are the different steps of nutrition, and before that we know what are the different type of heterotrophic nutrition. Autotrophic nutrition is a single type, but heterotrophic nutrition offer many types, like saprophytic nutrition. A saprophytic nutrition is the mode of nutrition in which organism digest, break the complex molecules of dead and decaying plants into simple form and absorb the nutrients from them. Saprophytic nutrition kya hai? A mode of nutrition in which organisms depend upon food for dead and decaying plants and animals. How they absorb the food? Then saprophytic organism release the digestive enzymes on the dead and decaying waste of plants and animal,
एंड कन्वर्ट देम इनटू द सिंपल सॉल्युबल फॉर्म. ये सब आप क्लास सेवन में पढ़े, सिंपल सॉल्युबल फॉर्म एंड देन एब्जॉर्ब द न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम द फूड. क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं. कन्फर्म हो गया सेप्रोफेटिक न्यूट्रिशन क्या है. तो जितने भी डिकम्पोजर होते हैं वो सेप्रोफेटिक न्यूट्रिशन में आते हैं. नेक्स्ट इज पैरासिटिक न्यूट्रिशन, अ मोड ऑफ न्यूट्रिशन इन विच ऑर्गेनिज्म ऑब्टेन द फूड फ्रॉम द होस्ट प्लांट. ठीक है, खसकूटा याद होगा, अमरवेल आम के पेड़ पे रहता है और जो आम का पेड़ खाना बनाता है उसी में से न्यूट्रिएंट्स को क्या कर लेता है, वो एब्जॉर्ब कर लेता है. तो पैरासिटिक न्यूट्रिशन में क्या होता है, ऑर्गेनिज्म डिपेंड ऑन अदर ऑर्गेनिज्म फॉर द फूड एंड द ऑर्गेनिज्म फ्रॉम विच दे ऑब्टेन द फूड इज कॉल्ड होस्ट. ठीक है, ओके. एग्जाम्पल मैंने बता दिया, कसकूटा. नेक्स्ट सिम्बायोटिक न्यूट्रिशन, सिम्बायोटिक न्यूट्रिशन अ मोड ऑफ न्यूट्रिशन इन विच टू और मोर ऑर्गेनिज्म लिव टुगेदर. टू और मोर ऑर्गेनिज्म लिव टुगेदर एंड प्रिपेयर द फूड. फॉर एग्जाम्पल अल्गी एंड फंजाई, अल्गी पोजेस द क्लोरोफिल बट डू नॉट हैव ट्रू रूट्स टू एब्जॉर्ब द वाटर एंड मिनरल्स, बट फंजाई डू नॉट हैव क्लोरोफिल एंड हैव ट्रू रूट्स लीव्स एंड देयर फोर फंजाई एब्जॉर्ब वाटर एंड मिनरल. ओके, एंड द अल्गी ट्रैप द सनलाइट एंड प्रिपेयर द फूड बाई द फोटोसिंथेसिस. कन्फर्म हो गया. एंड बोथ अल्गी एंड फंजाई लिव इन द रिलेशनशिप कॉल्ड सिम्बियोटिक रिलेशनशिप. देर इज अनदर एग्जाम्पल, एज यू नो राइजोबियम बैक्टीरिया लिव इन द रूट ऑफ प्लांट्स, रूट नूडल्स इन द सिम्बियोटिक रिलेशनशिप. कन्फर्म, समझ में आ रहा? क्लास सेवन्थ में आपने पढ़ा था, बस मैं रिकैप करा देता हूँ इसको. एंड द लास्ट इज होलोजोइक न्यूट्रिशन, दिस इज द मोड ऑफ न्यूट्रिशन इन विच ऑर्गेनिज्म इनटेक ईट सॉलिड फूड. वी ऑल आर एनिमल्स एंड ह्यूमन बींग आर द पार्ट ऑफ होलोजोइक न्यूट्रिशन इन विच ऑर्गेनिज्म फीड ऑन सॉलिड फूड मटेरियल. याद रहेगा, सॉलिड फूड मटेरियल पर हम लोग डिपेंड करते हैं, तो हम लोग का न्यूट्रिशन कौन सा हो गया, होलोजोइक न्यूट्रिशन. ठीक है, और सब बातें कार्निवोरस ओमनिवोरस ये सब आप लोगों को पता है. तो हमने कंफर्म किया सेप्रोफेटिक न्यूट्रिशन, पैरासिटिक न्यूट्रिशन, सिम्बायोटिक न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन होलोजोइक न्यूट्रिशन. कंफर्म हो गया, बड़े आगे. ठीक है, सबको लिखना है ना कॉपी में? यस, चलो रेडी हो जाइए. अब हम लोग देखते हैं कि जो न्यूट्रिशन होता है उसको डिटेल्ड हम लोग बाद में पढ़ेंगे. ठीक है, एनिमल में जो न्यूट्रिशन होता है तो शुरुआत कहाँ से होता है, दिस इज द फर्स्ट स्टेप दैट इज कॉल्ड इंजेशन. द फर्स्ट स्टेप इज कॉल्ड इंजेशन इन विच ऑर्गेनिज्म टेक द फूड इनसाइड द माउथ. टेकिंग इन ऑफ द फूड इज कॉल्ड इंजेशन. कन्फर्म है? लेटर वी विल डिस्कस इन एनिमल न्यूट्रिशन. टूडे जस्ट वी नो द वॉट आर द डिफरेंट स्टेप्स. एंड द सेकेंड स्टेप इज डाइजेशन. Digestion is the stage of nutrition in which organism convert the complex molecules into the simple soluble form so that it can be easily absorbed and utilized. Confirm ho gaya? Taking in of the food, conversion of complex food into the simple form, and now the absorption. Absorption is the mixing of सॉल्युबल फॉर्म ऑफ द फूड इनटू द बॉडी फ्लूइड लाइक ब्लड. ब्लड में जो मिक्स होता है उस मिक्सिंग को ही हम लोग बोलते हैं एब्जॉर्प्शन. एंड आफ्टर द मिक्सिंग देर इज ए नीड टू ट्रांसपोर्ट दिस फूड मटेरियल टू द डिफरेंट सेल्स, डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी. एंड द पार्ट्स ऑफ द बॉडी
having the different kind of cells, and that cell utilize the food material for the generation of energy and for the growth and repair of the cells, and that is called assimilation. Then what the assimilation is? Assimilation is transportation and utilization of food material for release of energy and for the growth of and functioning of the body. Okay. And last but not the least is the process of nutrition, that is called egestion. In egestion, it is just like the excretion, removal of the undigested food outside the body that is not useful. कन्फर्म हो गया स्टेप ऑफ न्यूट्रिशन. बढ़े आगे, आज का जो मेन टॉपिक होगा पहला में, वो आपको क्लास टेंथ में सबसे ज़्यादा समझना है. सबसे पहला ऑटोटॉपिक न्यूट्रिशन, ठीक है. ऑटोटॉपिक न्यूट्रिशन में पता है कि जो प्लांट सनलाइट के प्रेजेंस में क्या करता है, ग्लूकोज का फॉर्मेशन करता है. क्या करता है? ग्लूकोज का फॉर्मेशन करता है. उसमें क्या क्या होता है मेन, मैं आपको बता दूँ, ध्यान से सुन लेना इन चीज़ों को. सबसे पहले हम प्लांट को देखें तो प्लांट्स के पास ढेर सारा लीव्स होता है. वो लीव्स ग्रीन कलर का होता है क्योंकि उसके पास क्या होता है, क्लोरोफिल होता है. क्या होता है? क्लोरोफिल होता है. वो क्लोरोफिल क्या करता है, ठीक है. अब क्लोरोफिल किसके अंदर होता है, याद होगा? क्लोरोफिल प्लास्टिड्स के अंदर होता है. अब वो प्लास्टिड्स कौन सा, जिसके अंदर क्लोरोफिल होता है, तो उसको बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट. क्या बोलते हैं? क्लोरोप्लास्ट. अब क्लोरोप्लास्ट कहाँ होता है, क्लोरोफिल कहाँ होता है, क्लोरोप्लास्ट में. क्लोरोप्लास्ट क्या है? प्लास्टिड्स का एक टाइप है. जो प्लास्टिड्स एक ऑर्गेनेल से, पता है आपको क्लास नाइन्थ में आपने सेल चैप्टर में पढ़ा, प्लास्टिड्स क्या है, एक ऑर्गेनेल से जो सिर्फ किस में रहता है, प्लांट सेल में रहता है, कन्फर्म है. अब प्लांट सेल में जो प्लास्टिड्स होता है, जिसके पास अपना डीएनए और राइबोसोम्स होता था, याद होगा? ओके. तो वो प्लास्टिड्स में एक टाइप होता है प्लास्टिड्स का, जिसको बोलते हैं हम लोग क्लोरोप्लास्ट. वो क्लोरोप्लास्ट के अंदर स्ट्रक्चर याद, ठीक. उस क्लोरोप्लास्ट के अंदर एक टाइप का प्लास्टिड्स होता है. क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या होता है? क्लोरोफिल. क्या होता है? क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल होता है, जो जनरली दो सेक्शन में बटा हुआ रहता है. क्लोरोफिल जो होता है वो दो सेक्शन में बटा होता है. यानी आप अगर देखोगे क्लोरोप्लास्ट के अंदर का व्यू, ठीक है, डायग्राम मैं आपको दिखा दूंगा, स्लाइड में दिखेगा आपको, डायग्राम देख लीजिएगा. डायग्राम में जब आप क्लोरोप्लास्ट के अंदर घुसते हैं तो दो तरह का नजर आएगा. एक प्लेट टाइप का स्टैक्स रहेगा वन ओवर द अनदर, और पूरा फिल्डअप रहता है क्या चीज़, लिक्विड. जो लिक्विड फिल्डअप रहता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर, जिसको बोलते हैं हम लोग स्ट्रोमा. जो लिक्विड फिल्ड रहता है उसको क्या बोलते हैं, स्ट्रोमा, ठीक है. और जो उसके अंदर स्टैक्स होता है, प्लेट्स वन ओवर द अनदर होता है, उसको हम लोग बोलते हैं ग्रेना, ठीक है. ये दोनों जो है वो कहाँ रहता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर. इट मीन्स व्हाट इज द साइट ऑफ द फोटोसिंथेसिस, द साइट ऑफ द फोटोसिंथेसिस इज क्लोरोप्लास्ट. इन क्लोरोप्लास्ट ओके देर आर क्लोरोफिल, ओके. एंड इन क्लोरोफिल देर आर टू स्ट्रक्चर, दैट इज ग्रेना और स्ट्रोमा. ग्रेना इज स्टिक्स, बैग लाइक स्ट्रक्चर वन अबव द अनदर, एंड देर इज अ फ्लूइड मीडियम कॉल्ड स्ट्रोमा. कन्फर्म हो गया? डायग्राम देख लेना, आगे बढ़े. चलो बात करते हैं. अब बात आती है कि फोटोसिंथेसिस क्या है, द प्रोसेस ऑफ मेकिंग द फूड बाय द प्लांट इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट. अभी होता कैसे, क्या क्या चाहिए इसके लिए, व्हाट आर द रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड. एट फर्स्ट द रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड इज सनलाइट, ओके. क्या? सनलाइट, याद है? तो होता क्या है कि डे टाइम में, दिन के समय जब सनलाइट रहता है, उस समय ये जो मैंने बताया ग्रेना, वो लाइट रिएक्शन बोलते हैं. ग्रेना क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है सोलर एनर्जी को. क्या कर लेता है? सोलर एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है. और उसको वो एटीपी और एनएडीपीएच, एटीपी इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी, एनएडीपीएच आल्सो अ फॉर्म ऑफ एनर्जी, यानी एनर्जी को अलग अलग मॉलिक्यूल्स के रूप में स्टोर करके रखता है, ठीक है. यानी वो जो फोटोकेमिकल एनर्जी होता है उसको केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ठीक है. क्या करता है? वो जो सनलाइट का सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करके रख लेता है इन द फॉर्म ऑफ एटीपी एंड एनएडीपीएच. एनएडीपीएच इज अ कैरियर ऑफ इलेक्ट्रॉन, एनएडीपीएच इज अ कैरियर ऑफ इलेक्ट्रॉन, यानी वो इलेक्ट्रॉन लेके जाता है.
इसलिए किसी को जरूरी हो तो दे देगा, ठीक है। ओके, तो सबसे पहला स्टेप क्या हो गया, दिन के समय होता है कि वो जो क्लोरोफिल है वो सोलर एनर्जी को ट्रैप करता है और उसको केमिकल एनर्जी में बदल के रख लेता है। वो एनर्जी किसके फॉर्म में रहता है, एटीपी और एनएडीपीएच। वो एनर्जी जो है वो क्या होता है, उस एनर्जी का यूटिलाइजेशन होता है ये वाटर को ब्रेक करने के लिए, क्या करने के लिए, वाटर को ब्रेक करने के लिए। यानी ये सोलर एनर्जी का यूज किया जाता है वाटर को ब्रेक करने के लिए। और वाटर जब ब्रेक होता है तो एच प्लस आयन निकलता है और ये इलेक्ट्रॉन रिलीज हुआ जो एनएडीपीएच के रूप में रह गया और ऑक्सीजन रिलीज होता है। ये जो ऑक्सीजन है वो कहाँ चला जाता है, फिर से एटमॉस्फेयर में चला जाता है, क्योंकि अगर ऑक्सीजन रह गया तो आगे का प्रोसेस नहीं होगा। तो ये ऑक्सीजन रिलीज हो जाता है, फर्स्ट टाइम ऑक्सीजन रिलीज होता है वाटर से। अभी तक हम लोगों को पता था कि सिर्फ ऑक्सीजन प्लांट किस फॉर्म में देता है, प्लांट सिर्फ फोटोसिंथेसिस में ही ऑक्सीजन रिलीज करता है, नहीं, प्लांट वाटर को भी स्प्लिट करके ऑक्सीजन रिलीज करता है। और ऑक्सीजन रिलीज किस फॉर्म में होता है, ठीक है, तो ऑक्सीजन जो रिलीज होता है वो होता है लीव्स के बेस में होता है, अपर सरफेस में नहीं होता है, लोअर सरफेस पे होता है, स्टोमाटा, स्मॉल ओपनिंग ऑन द सरफेस ऑफ द लीव्स, लोअर सरफेस ऑफ द लीव्स। एंड स्टोमाटा इज गार्डेड बाय अ सेल्स कॉल्ड गार्ड सेल। स्टोमाटा इज द ओपनिंग दैट इज क्लोज्ड एंड ओपन बाय गार्ड सेल। एंड देयर इज टू फंक्शन ऑफ द स्टोमाटा, पहला इट हेल्प इन द एक्सचेंज ऑफ O2 एंड CO2, इट टेक CO2 एंड रिलीज O2, एंड दूसरा सेकेंड इज रिलीज ऑफ वाटर वेपर, एक्सेस वाटर वेपर रिलीज बाय द प्लांट इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर, ठीक है। तो जब वो एयर, जब वो गैस का एक्सचेंज करना रहता है तो स्टोमाटा खुल जाता है, ओपन हो जाता है, क्या हो जाता है, ड्यूरिंग द एक्सचेंज ऑफ गैसेस लाइक O2 एंड CO2 द स्टोमाटा ओपन, बट व्हेन देयर इज एक्सचेंज ऑफ वाटर वेपर द गार्ड सेल स्वेल अप एंड क्लोजेस। वाटर वेपर जब निकलता है तो गार्ड सेल क्या हो जाता है, स्वेल हो जाता है, फूल जाता है, और फूलने के बाद स्टोमाटा क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है। तो गार्ड सेल कंट्रोल द ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ द स्टोमाटा। समझ में आ रही बात, ज़्यादा तेजी से तो बोल नहीं रहा हूँ, आप अपनी बुक को देखोगे तो ये सब बात उसमें लिखी हुई, पहले भी आप पढ़े हुए। स्टोमाटा समझ में आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, जो कार्बन डाइऑक्साइड कौन देता है, तो प्लांट जो होता है उसको कार्बन डाइऑक्साइड एनिमल प्रोवाइड करता है, ठीक है। कुछ स्ट्रेसेस एटमॉस्फेयर में भी रहता है आपको पता है, सम अमाउंट, बट देर इज लेस देन 1% जो रहता है वो क्या रहता है, कार्बन डाइऑक्साइड। आगे बढ़े, ओके, अब ये समझ में आ गया कि प्लांट क्या करता है डे टाइम में, दिस इज कॉल्ड लाइट रिएक्शन। लाइट रिएक्शन इन द क्लोरोप्लास्ट देर इज क्लोरोफिल दैट एब्जॉर्ब द सोलर एनर्जी एंड कन्वर्ट देम इनटू द केमिकल एनर्जी, एंड दैट केमिकल एनर्जी इज यूज टू ब्रेक द वाटर इनटू द एच प्लस आयन एंड ऑक्सीजन, इट मीन्स हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। समझ में आ गया, अब ये जो इलेक्ट्रॉन है दैट इज कैरीड बाय द NADPH, पी मतलब प्रोटोन कैरियर, ये H किसके लिए आया है, H प्लस के लिए क्या आया है, P, प्रोटोन कैरियर, एच प्लस के लिए क्या आया है, पी, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन के लिए क्या आया है, एच, ठीक है। ये किसके फॉर्म में आता है, ये आ जाता है आपको किसके फॉर्म में, प्रोटोन कह सकते हैं आप, और ये किसके फॉर्म में आता है, एच के फॉर्म में, ठीक है। तो ये जो आप देख रहे हैं NADPH, इसमें NAD अ काइंड ऑफ ATP, वो जो हमारे पास निकोटीन एडिनोसाइन डाई फॉस्फेट आयन है, ठीक है। अब ये आयन्स के रूप में यानी एनर्जी स्टोर्स रहता है, वो एनर्जी में यहाँ पर पी किसका है फॉर्म है, प्रोटॉन, हाइड्रोजन को रिप्रेजेंट कर रहा है, और ये जो इलेक्ट्रॉन इसमें से रिलीज हुआ H प्लस आयन इसलिए हुआ क्योंकि इसने अपना इलेक्ट्रॉन रिलीज किया, और ये इलेक्ट्रॉन जो यूज हो जाता है वो रिड्यूस करने के लिए CO2 इंटू C6H12O6। तो तीन स्टेप हो गया,
फोटोसिंथेसिस में डे टाइम में सिर्फ क्या होता है, सिर्फ वो सनलाइट को एब्जॉर्ब करता है और किस में कन्वर्ट करके रख देता है, केमिकल एनर्जी में, ठीक है, इन द फॉर्म ऑफ एटीपी और एनएडीपीएच जो वेरियस फॉर्म में यूज होता है, एडीपी बना के भी यूज होता है। और रात के टाइम में डार्क रिएक्शन यानी ग्लूकोज का फॉर्मेशन डे टाइम में नहीं होता है, रात के टाइम में होता है। वो जो हमने बताया था फ्लूइड मीडियम जिसको हम लोग स्ट्रोमा बोलते हैं, उसके अंदर क्या हो जाता है, जो वाटर मॉलिक्यूल्स है और कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल्स है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल्स को रिड्यूस कर दिया जाता है। रिडक्शन आपने पढ़ा होगा पहला चैप्टर जो टेंथ में था, ठीक है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन इज कॉल्ड, बताइए, याद रखिएगा, यहाँ पे मैं बता दी, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन इज कॉल्ड ऑक्सीडेशन एंड गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन इज कॉल्ड रिडक्शन, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन इज कॉल्ड रिडक्शन। तो यहाँ पे किसका रिडक्शन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड का, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेता है, और वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, फिर कार्बन डाइऑक्साइड वाटर ये सब मिलके क्या बना लेता है, ग्लूकोज। क्या बना लिया भाई, ये बना लिया आपका ग्लूकोज, कन्फर्म। बट ये ग्लूकोज जो है डायरेक्टली यूज नहीं किया जाता प्लांट के द्वारा, प्लांट डायरेक्टली ग्लूकोज को यूज नहीं करता है। प्लांट क्या करता है, जब उसको इंस्टेंट एनर्जी की जरूरत पड़ती है, तो ज़्यादा एनर्जी प्लांट को चाहिए नहीं, इसलिए डायरेक्ट वो यूज नहीं करता, उसको वो स्टोर करके रखता है स्टार्च के फॉर्म में। किसके फॉर्म में रखता है, स्टार्च के, जो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स है, ग्लूकोज के कंपेरिजन में वो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स है। इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं पॉलीमराइजेशन। पॉलीमराइजेशन इज अ प्रोसेस बाई विच ग्लूकोज इज कन्वर्टेड बाई द प्लांट इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च। क्लियर है, ज़्यादा मुश्किल से नहीं लग रहा, ठीक है, मिलते हैं कुछ और आगे न्यूट्रिशन में। आज था आपका ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। कंफर्म हो गया, समझ में आ गई, अगर समझ में आ गया तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, कमेंट कर लो, लाइक कर लो, थैंक यू, बाय।